स्कॉर्पियो के 3 ऐसे प्रीमियम फीचर जो पता नहीं महिंद्रा ने क्यों बंद कर दिए। और लास्ट वाला तो थोड़ा इमोशनल अटैच था लोगों के साथ, जिसमें नंबर 3 पर है टायर प्रेशर मॉनिटरिंग। पुरानी स्कॉर्पियो में फैक्ट्री फिटेड तो नहीं, लेकिन महिंद्रा डीलर की एसेसरीज लिस्ट में TPMS का ऑप्शन देती थी, यानी आप आफ्टर मार्केट से नहीं बल्कि महिंद्रा की ऑफिशियली एसेसरीज से इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर डिलीवरी के टाइम अपनी स्कॉर्पियो में लगवा सकते थे। लेकिन महिंद्रा ने न्यू क्लासिक की एसेसरीज लिस्ट से इस ऑप्शन को ही हटा दिया। नंबर 2 LED लाइट्स। आज के टाइम मैक्सिमम गाड़ियों में LED लाइट और ORVM पर इंडिकेटर मिलते हैं और 6 साल पहले स्कॉर्पियो में भी ये ऑप्शन आते थे, लेकिन महिंद्रा ने स्कॉर्पियो एन को प्रीमियम बताने के चक्कर में ये ऑप्शन भी बंद कर दिए। पर ये तो किए जो किए, पर नंबर 1 वेलकम साउंड। जैसे ही पुरानी स्कॉर्पियो का इग्निशन ऑन होता तो वो कुछ ऐसे बोलता था, वेलकम टू द स्कॉर्पियो, योर ड्रीम व्हीकल। लेकिन महिंद्रा ने न्यू क्लासिक में इसकी आवाज को भी बीप